बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है ठीक हूँ। आज मैं आपके साथ 100% हर्बल रेमेडी लेकर आई हूँ। बहुत ही फ़ायदेमंद है ये। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले की सोजिश, इवन के गले में ख़ारिश भी हो तो आप इसको 2 जोश देकर पका कर पी सकते हैं। 100% हर्बल है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। मैंने कई बार इसे यूज़ किया है, इसके बाद मैं आपके साथ इसको शेयर कर रही हूँ। तो ये देखें, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बंद नाक से पाएँ फौरी आराम। तो आप इसको एक दफ़ा यूज़ करेंगे, आप बार बार करेंगे, बहुत ही ज़्यादा जल्दी असर करती है। पुरानी से पुरानी खांसी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो चलें इसको ओपन करते हैं। ओके, तो ओपन करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें तमाम जड़ी बूटियाँ हैं और जो कि गले के लिए, नज़ले के लिए, ज़ुकाम के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। इसमें कोई भी ऐसी चीज़ इस्तेमाल नहीं की गई जो नुकसानदेह हो। ये बच्चों, बड़ों और बूढ़ों के लिए ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इवन के पुरानी से पुरानी खांसी के लिए, नज़ले के लिए, ज़ुकाम के लिए और आजकल जो कोरोना की वबा फैली हुई है उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप इसको हर लिहाज से यूज़ कर सकते हैं। आप इसको निहार मुँह भी यूज़ कर सकते हैं। और 1 टेबल स्पून इसमें मैं ऐड करूँगी। पैन में डाल दूँगी। इसको आप दिन में 3 दफ़ा भी पी सकते हैं, निहार मुँह पी सकते हैं, बच्चे भी पी सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इवन के पुरानी से पुरानी खांसी के लिए भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप दवाई पी पी के थक गए हैं तो आप एक दफ़ा ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसमें मैंने 1 टेबल स्पून जो शानदार ऐड किया है। अब इसमें मैं 2 कप पानी शामिल करूँगी। मेरे पास थोड़ा बड़े साइज़ का कप है, क्योंकि पानी थोड़ा ड्राई भी होगा तो इसमें हम थोड़ा बड़े साइज़ का कप लेंगे। अब इसको पका लेंगे। 3 से 4 जोश आने तक हम इसको पकाएंगे। आप इसमें शहद ऐड कर सकते हैं, शुगर ऐड कर सकते हैं, शक्कर ऐड कर सकते हैं। मैं इसको बगैर शक्कर और शुगर के पीती हूँ, मुझे इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। आप जो चाहे इसमें ऐड कर सकते हैं। काली मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये एक दफ़ा ट्राई ज़रूर कीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये हर लिहाज से हर्बल है और मार्केट से आसानी से मिल जाता है और हम दर्द वालों का है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और इसका कहवा भी आप बनाकर तैयार करके रख सकते हैं, लेकिन अगर इसको फ्रेश बनाकर पिया जाए तो ज़्यादा फ़ायदेमंद है। 2 मिनट हो गए हैं इसको पकते हुए। अब मैं चूल्हा बंद कर दूंगी और इसको छान लेते हैं। शहद, शुगर, शक्कर, कोई भी चीज़ आप इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको एज इट इज़ पीऊँगी। चलिए टेस्ट करते हैं। बहुत ही मज़े का जायका है और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है गले के लिए। इवन के कोरोना में भी आप इसको पी सकते हैं। चलिए, वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।